दोस्तों, स्वागत है आपका DRX मेड में। तो आज मैं आपके लिए एक ख़ास वीडियो लाया हूँ, जो कि ये वीडियो हमारी ड्राई कफ़ के ऊपर है, जो कि हमारी वीडियो खांसी के ऊपर है। तो इसमें मैं आपको फुल रिव्यू बताऊँगा इस मेडिसिन के बारे में, जो कि यह हमारी एक सिरप है। तो बिगर वर्क करें, मैं वीडियो की तरफ चलता हूँ। उससे पहले आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर देना, जो कि आने वाली कोई भी वीडियो हो आपको सबसे पहले मिले। तो दोस्तों, जैसे आप देख रहे हो कोडेक्स टी सिरप, जो कि हमारी ये कफ़ के लिए है, ड्राई कफ़ के लिए। तो सबसे पहले मैं आपको इसका प्राइस बता देता हूँ, जो कि ये प्राइस है 115 रुपये की है और इसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट है 13/2019 और एक्सपायरी डेट दिख रही है आपको 2/2022 में। जैसे देख रहे हो आप, ये 115 रुपये की है और ये हमारी लिंकन फार्मास्यूटिकल लिमिटेड प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है। तो दोस्तों, जैसे देख लिया आपने, ये हमारी ड्राई कफ़ के लिए है। तो और ये देखो, मैं आप थोड़ा इसको दिखा देता हूँ। ये हमारी 100 ml की है, जिसमें ये हमारी शेड्यूल H ड्रग है, जो कि ये प्रिस्क्राइब के थ्रू ही मिलेगी। और अब मैं बताता हूँ ये किस किस के लिए यूज़ होता है। कोडेक्स के लिए, एंटी एलर्जी के लिए होगी, एंटी टसिक के लिए और कफ सिरप के लिए। तो दोस्तों, अब मैं चलता हूँ इसके बारे में कुछ और डिटेल बताने के लिए। कोडेक्स एक्स, जो कोडेक्स टी सिरप है, ये हमारी स्पेशल यूज़ होता है ट्रीटमेंट ऑफ ड्राई कफ, मतलब ड्राई कफ के लिए यूज़ होता है। तो अब मैं बताता हूँ इसको कैसे यूज़ करते हैं। तो इसका यूज़ बताता हूँ। जो ये हमारा सबसे पहले इसको यूज़ करने से पहले, सबसे पहले कभी भी यूज़ करने से पहले आप इसको डॉक्टर की सलाह से ही लें। विदाउट डॉक्टर की सलाह से बिल्कुल ना लें। और इसको पीने से पहले एक बार अच्छे से इसको सेक कर लें, जो कि अच्छे से पीने से पहले अच्छे से सेक कर लेना आराम से, है ना, हिला लेना अच्छे से इसको। और इसको खाने से पहले और खाने के बाद भी इसे ले सकते हैं। ये इसके यूजेस है कि इसको कैसे यूज़ करना है। जो कोडेक्स टी सिरप है, अब मैं इसके बताता हूँ ये वर्क कैसे करता है। जो कोडेक्स टी सिरप है, इसमें हमारे 2 मेडिसिन होते हैं, एक ट्राइप्रोलिडिन है और एक कोडेन है। जो ये दोनों मिलके ये हमारे एक कोडेक्स टी सिरप बनते हैं। तो जो हमारा क्या नाम है, कोडेन है, ये काम क्या करता है, जो भी हमारा कफ़ है उसको सप्रेस कर देता है। और ये क्या है, इसको जो बनता है उसको भी रिड्यूस कर देता है। कफ़ को मतलब ये बनने भी नहीं देता और सप्रेस कर देता है और ब्रेन तक पहुंचने भी नहीं देता। और जो ट्राइप्रोलिडिन है, ये हमारा एक काम करता है एंटी एलर्जी से। जो ज़्यादा कफ होने के एलर्जी जो शो करता है, उसको भी ये ट्राइप्रोलिडिन ठीक करता है। तो जैसे आपको पता चल गया कि कोडेन का काम क्या क्या है और ट्राइप्रोलिडिन का काम क्या है। अब चलते हैं हम इसके थोड़े साइड इफ़ेक्ट के बारे में। जो इसके साइड इफ़ेक्ट हमने जो देखे गए हैं पेशेंट में, तो इसमें थोड़ा देखा है, वॉमिटिंग देखा है, कॉन्स्टिपेशन देखे हैं, नोज़िया देखा है, जैसे वॉमिटिंग उल्टी देख लिया, पेट में थोड़े मतलब कॉन्स्टिपेशन, कब्ज़ देख ली है, नोज़िया देख लें हैं, और नींद आती है, मतलब स्लीपनेस आती है, ब्रेथलेस मतलब सांस लेने में थोड़ी दिक्कत, और थोड़ा पसीने ज़्यादा आ जाते हैं, और डिजीजनेस। तो ये कुछ हमने कॉमन साइड इफ़ेक्ट देखे हैं पेशेंट में आफ्टर कोडेक्स को लेने के बाद। तो अब चलते हैं हम इसके सेफ्टी एडवाइस के बारे में। जो सेफ्टी एडवाइस हमने देखे हैं कुछ, तो ये कोडेक्स ये थोड़ा कॉज कर जाता है जब हम इसको अल्कोहल के साथ लेते हैं। तो ये ड्राउजीनेस शो करता है जब अल्कोहल के साथ लेते हैं। और फिर हम अगर ये प्रेग्नेंट लेडी के लिए बोलें तो ये थोड़ा सेफ़ है। डॉक्टर इसको प्रिस्क्राइब करते हैं जो प्रेग्नेंट लेडी होती है, क्योंकि ये जो डेवलपमेंट बेबी होता है उसको थोड़ा हार्मफुल नहीं होता ये, इसलिए प्रेग्नेंट लेडी के लिए कोडेक्स टी सिर्फ बढ़िया है। तो और फिर होता है ब्रेस्ट फीडिंग, जो माँ होती हैं जो ब्रेस्ट फीडिंग करती हैं बच्चों के लिए, तो उसमें भी ये देखा गया है कि ये सेफ़ है, ये पास नहीं कर पाता है। तो ये भी उसमें भी सेफ़ देखा गया है। और दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और ऐसी वीडियो के लिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना। तो हम चलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो के लिए। चलते हैं, बाय बाय।